मेरे वल वेखे जदों प्यार न सहेलिया मैं संग जानिया मैं मंगनी दुआ हुंदी रब कोलों ओदे कोलों मंग जानिया। डायलॉग बहुत बढ़िया है ये स्पीकर। इसका वेट है 3 किलो। मेरे सोने दी पसंद बड़ी सोनी। आप जिम भी कर सकते हो इसके साथ। हाँ, जिम पे लेके भी जा सकते हो, इसके साथ जिम भी कर सकते हो। पसंद बड़ी स्टोन 1500 बोर्ड।